बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम 150 चूज़े को फ्लशिंग करने लगे हैं। फ्लशिंग करने का तरीका आज आपके साथ शेयर करेंगे। जब चूज़ा हैच हो जाता है तो इसे 24 से 36 घंटे कुछ भी नहीं देना, ना दाना देना ना पानी देना। उसके बाद आपने इनको फ्लशिंग करवानी है। फ्लशिंग इनके लिए बहुत ज़रूरी है, इससे चूज़ा जो है एक्टिव रहता है, साथ में इनकी जो अंदर सर्दी होती है वो निकल जाती है। हम चूज़े को जो फ्लशिंग करते हैं वो चीनी वाले पानी के साथ करते हैं। ये बेस्ट तरीका है फ्लशिंग करने का। आइए आपको तरीका बताते हैं। जी तो जनाब, आपने वेट मशीन ले लेनी है और एक बड़ा कप उसमें चीनी भर लेनी है। अभी मैं आपको इसका वेट करके दिखाऊंगा कि इसका वेट कितना है। ये तकरीबन 1 पाव के आगे पीछे इसका वेट होता है। ये देखें आप, 1 पाव के आगे पीछे इसका वेट है। आपने ये चीनी 1 पाव 1 लीटर में डालनी है। इनसे फ्लशिंग इनकी अच्छी होगी। फ्लशिंग अच्छी होगी तो चूज़ा जो है वो एक्टिव रहेगा। अब क्या करना है, आपने इसको माइक्रो में गर्म कर लें या चूल्हे के ऊपर गर्म कर लें पानी डाल के। मैंने पानी वाली बोतल ले ली है और इसमें मैंने पानी भर लिया 1 लीटर। जो कप में मैंने चीनी भरी थी उसको मैंने पानी डाल के माइक्रो में गर्म कर लिया। ये देखें कितना ज़बरदस्त बन गया। अब इस पानी को 1 लीटर पानी में जो है हम हल कर देंगे। आपने ये पानी 2 से 3 घंटे रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना। उसके बाद आपने ये पानी उठा के ब्रूफन वाला पानी रखना है। यहाँ मुख्तलिफ़ एंटीबायोटिक मिलती हैं, आपने वो पानी में हल करके वो आगे रखनी है। चूज़े को 10 से 12 दिन हीट में रखना है और उसके बाद आपने जो एंटीबायोटिक देनी है वो भी आपने 10 से 12 दिन चलानी है एक टाइम। अल्लाह के हुक्म से आपका चूज़ा जो है वो एक्टिव रहेगा, फ्रेश रहेगा, बीमार नहीं पड़ेगा। पहले हम इसके साथ चूज़े की फ्लशिंग करते थे, लेकिन मुझे बेस्ट तरीका लगा चीनी वाले पानी के साथ। ये मेडिसिन अच्छी है, इससे फ्लशिंग तो अच्छी होती है, लेकिन आपने अगर थोड़े चूज़ों को वैक्सीन करनी है तो आपको ये दवाई महंगी पड़ेगी। ये मेडिसिन वो यूज़ करते हैं जिनका 10 से 12 हज़ार का फ्लॉक होता है, ये उनके लिए बेहतर है। हम भी पहले चूज़े को यही मेडिसिन इस्तेमाल करवाते थे फ्लशिंग करने के लिए, लेकिन मुझे जो बेहतर तरीका लगा वो चीनी वाले पानी के साथ लगा। सब भाइयों के मुख्तलिफ़ तरीके हैं फ्लशिंग करने के, लेकिन जो मैं प्रैक्टिकल तौर पे कर रहा हूँ वो मैंने अपने भाइयों के साथ शेयर किया। चूज़े के आगे पानी रख दिया गया है, चूज़ा अपनी मर्ज़ी से जो है पानी पीता रहेगा। आपने 2 से 3 घंटे बाद इसका पानी उठा के, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, कोई भी मेडिसिन आपने इनको डाल देनी है। आपको एक एंटीबायोटिक मिलेगी एनरोकूल सी या एनरोसिम। ये बहुत अच्छी एंटीबायोटिक है, आप ये इस्तेमाल करवाएँ। उम्मीद है मेरे भाइयों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।